एक बड़ा सा हरा तोता रोज सुबह सड़क के किनारे एक आम का पेड़ लगाता है। वो प्यार से उसे पानी देता है, धूप से बचाता है और हर दिन उसकी देखभाल करता है। थोड़े समय में पेड़ बड़ा हो जाता है और उस पर मीठे मीठे आम लगते हैं। तोता खुशी से आम तोड़कर एक टोकरी में भरता है और अपनी छोटी साइकिल चलाता हुआ बाजार में बेचने जाता है। सब लोग उसके आम पसंद करते हैं। फिर भी वो तोता शाम को रोने लगता है क्योंकि उसके वीडियो को कोई भी लाइक नहीं करता और चैनल को कोई सब्सक्राइब